રિપોર્ટ સબમિટ કરવા જણાવ્યું છે જેને લઈને કૃષિ મંત્રી જીતુ વાઘાણીએ જણાવ્યું હતું વરસાદથી ખેડૂતોના પાકને થયેલી નુકસાનીને રાજ્ય સરકાર દ્વારા યોગ્ય સહાય કરવામાં આવશે ભાવનગર જિલ્લાના અને રાજ્યના અન્ય જિલ્લાના ખેડૂતોને બેઠો કરવા સરકાર પોતાની ફરજ સમજીને મદદ કરશે દરેક ખેડૂતોની સુધી સહાય મળે તે માટે તમામ પ્રયાસો દ્વારા કરાશે असामयिक बारिश हुई तो है माननीय मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई ने कल ही हम सब मंत्री को अलग अलग, अलग ज़िले में हालांकि में भावनगर ऐसे सब जिले में जहाँ सबसे ज़्यादा असामयिक बारिश हुई है उस जिले में भावनगर गीर सोमनाथ जूनागढ़ अमरेली तापी नवसारी वलसाड़ सभी जगह अलग, अलग अलग मंत्री को भेजा मुझे भावनगर भेजा है पूरा क्यास करके चर्चा करके किसान को मिलके तंत्र के साथ हमारे सब एमएलए अलग अलग विधानसभा के भी साथ में रहे हमारे जगदीश भाई विश्वकर्मा माननीय भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष रहे उसने भी कार्यकर्ता को बोला कि इस समय सरकार के साथ रह के तंत्र के साथ रह के इस तरह से किसान खड़ा हो ऐसा उसके साथ रहे पूरा क्यास पूरा सर्वे माननीय मुख्यमंत्री के मार्गदर्शन में हो रहा है मैं आश्वस्त करता हूँ सब किसानों को कि सरकार आपके साथ खड़ी है इस समय में हम सकारात्मक पॉजिटिवनेस ऐसा एटमोसफियर बना के पूरे राज्य में पुनः एक बार ये जो हमारी परिस्थिति हुई उसमें से किसानों को बाहर निकाले हम साथ रहे और पुनः एक बार अच्छा वातावरण खड़ा करे राज्य सरकार किसानों के साथ करे सर रिपोर्ट देने वाले की कुछ बात की थी आपने मुख्यमंत्री जी को रिपोर्ट देंगे आप पूरा राज्य में सभी मंत्री गण तंत्र के साथ भी रिव्यू बैठक एसडीएम कक्षा में और कलेक्टर की ऑफिस में भी हमने पूरे जिला का हालांकि माननीय मुख्यमंत्री जी न सिर्फ ये पांच छह जिले पूरे राज्य में जहाँ जहाँ बारिश हुई है वह रियल टाइम मॉनिटरिंग कर रहे हैं, कलेक्टर हमारे सब एमपी एमएलए उसके साथ भी वो चर्चा कर रहे हैं, पूरे राज्य का हम ताग लेके हम भी उसको बोलेंगे और उसने भी लिया है उसके बाद मार्गदर्शन जो मिलेगा उस मार्गदर्शन के रूप में किसानों को जितना भी हो सके इतनी मैंने सबसे पहले बोला कि उसको सबसे ज्यादा जरूरत है तो सधियारा की है। वो किसी भी सधियारा देने के लिए राज्य सरकार मुख्यमंत्री भूपेन्द्र भाई के नेतृत्व तो तो में भाजपा की सरकार तैयार है तो आगे बात करीशू साबरकाठा नेशनल हाईवे 48 पर